ज़ मेंजर अपनी यूट्यूब चैनल सुप्रीम वाइट मार्बल और फेसबुक पेज वाइट मार्बल सुबह खान से ऑनलाइन दोस्तों ये वाइट में किचन टाप कट चुका है ख़ूबसूरत वाइट किचन टाप है जमीन आप इसकी देख सकते हैं बिल्कुल साफ वाइट ज़मीन है इसकी बेस इसका खूबसूरत वाइट बेस है और साइज़ इसका अच्छा खासा साइज़ है रहमान वाइट में इसमें हमारे पास झंडा भी अवेलेबल है इसमें हमारे पास बारह चौबीस बारह बारह भी अवेलेबल है छः बारह भी अवेलेबल है और ये किचन टॉप है तो खूबसूरत बेस के साथ बिल्कुल वाइट बेस के साथ किचन टॉप कट चुका है बिल्कुल साफ माल है अगर आपको वाइट में साफ़ माल चाहिए खूबसूरत माल चाहिए और अच्छे रेट में चाहिए तो एक बेहतरीन ऑप्शन है और अब इसी तरह का माल आप अगर आप किसी और ब्रांड में लोगे तो ये आपको वन थाउजेंड या वन थाउजेंड ऊपर नीचे मिलेगा मतलब इस रेंज में आपको मुश्किल से कोई मतलब ऐसा पत्थर मिलेगा जो आपको 1000 तो से कम कीमत पे मिले यहाँ पर अगर आप यही चीज़ रेहमान वाइट पर एक पक्का पत्थर है पक्का मतलब इंतहाई पक्का पत्थर औरिजिनल मार्बल है मजबूती के लिहाज से बहुत मजबूत पत्थर है आप इसकी मतलब ये बेस देख सकते हैं कितना खूबसूरत बेस है इसका और कीमत इसका इंतहाई मुनासिबीमत है बहुत मुनासिब बड़े साइज़ का पत्थर आपको मतलब इंतहाई मुनासिब कीमत में चाहिए तो फिर मतलब मेरे हिसाब से रेमान वाइट इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन या आपको किचन टॉप फाइव हंड्रेड रुपीज़ पर स्क्र फीट के हिसाब से इस तरह का प्लान मिलेगा अगर आपको इसमें करारा वाइट या प्लान मिक्स चाहिए तो फिर मतलब वो आपको अच्छे रेट में मिल जाएगा इसमें हमारे पास करारा वाइट भी अवेलेबल है मैंने उस दिन करारा वाइट भी शेयर किया था करारा वाइट की कीमत इसमें जो लाइनिंग शेड आता है इसमें एक लाइनिंग शेड आता है और एक ही प्लान आता है लाइनिंग शेड वाला उसकी कीमत फोर हंड्रेड रुपीज़ प्लस स्क्वेर फीट है इसमें हमारे पास अब बिल्कुल साफ डंडा भी अवेलेबल है सुप्रीम खूबसूरत वाइट डंडा बारह चौबीस भी अवेलेबल है और इसमें सात सुत का डंडा भी अवेलेबल है अगर किसी को सात सुत का डंडा चाहिए मैं उसकी तरफ भी जाता हूँ तो वो भी आपको मिलेगा उसकी कीमत भी बताते इसकी कीमत फाइव हंड्रेड रुपीज़ करारा वाइट की फोर हंड्रेड रुपीज़ इसके डंडे का लाठ अवेलेबल है खूबसूरत डंडा है साढ़े तीन चार पाँच छः फुट का डंडा अवेलेबल है और ज़मीन इसकी देख के बिल्कुल खूबसूरत वाइट ज़मीन है इसकी तो इसमें ये डंडा भी अवेलेबल इसकी कीमत है उस दिन भी मैंने इस पर वीडियो बनाई थी फाइव हंड्रेड रुपीज़ है चौदह सूप डंडे की चौदह सप डंडे की फाइव हंड्रेड रुपीज़ इसकी कीमत है इसमें हमारे पास करारा वाइट में भी डंडा अवेलेबल है करारा वाइट डंडे की कीमत और करारा वाइट जो इसका साइज माल है लाइनिंग वाला शेड वाला तो उसकी कीमत मतलब चार सूत में अगर बताएँगे तो मतलब साइज़ माल की तो चार सूत में वो आपको एक सौ बीस पर मिलेगा और इसमें मतलब इसमें अगर आपको सात सूत का डंडा चाहिए इसी डंडे में तो इसमें हमारे पास सात सूत के डंडे बहुत लंबे लंबे साइज के डंडे मौजूद है आठ नौ दस फुट का डंडा भी सात सूट डंडा उसकी कीमत टू थर्टी रुपीज़ पर स्क्र फीट है इसके साइज़ माल की, की कीमत बारह चौबीस बारह बारह की कीमत चार सूत्राइज करके इसका बारह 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 चौबीस आपको वन सेवेंटी तक मिल जाएगा तो इसके फुल छः बार आपको चार सूत्रिसाइज करके इसका छः बार आपको सिक्सटी रुपीस पर स्क्र फीट के हिसाब से मिलेगा ये इसके बारह मतलब बारह बारह और बारह चौबीस का लाट है ये इधर जमा हो चुका है इसमें हमारे पास सात सूत का मतलब माल भी जमा हो चुका है अच्छी खासी क्वांटिटी में अगर आपको सात सूत में इसमें चाहिए बारह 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 चौबीस में वो भी हमारे पास अच्छी खासी क्वांटिटी में इसका करारा वाइट हमारे पास उसका लाट अवेलेबल है रहमान वाइट में जो लाइनिंग शेड में करारा वाइट जिसे हम बोलते हैं ये करारा ये लाइनिंग मैं करीब से दिखाता हूँ इस पर मैं पानी डालूँगा तो फिर ये लाइनिंग शर्ट एक्चुअल नजर आ जाएगी तो ये लाइन वाला मतलब किचन टॉप है ये भी लाठ भी ये भी ये सारा करारा वाइट में है तो इसमें एक फुल रेंज हमारे पास सात सूद का डंडा उस साइड पर पड़ा हुआ है फैक्ट्री में तो सात सूद का डंडा भी इसमें हमारे पास अच्छी खासी क्वान्टिटी में अवेलेबल है